Hello everyone. Good morning from Goa. As you all know that this is my fifth day in Goa, and this is my last day actually in Goa. And now right now I'm in Panjim. So I just said my last video that I'll be there in Panjim. So now I'm in Panjim. So today I'm going to explore the place, explore a few of the beach, explore a few of the churches over here. I took a bullet actually. So today I'm going to, and the dumbest thing I did today is I left for the sightseeing, you know, with my bike, and I forgot to take the battery of this camera. So I came back again in the hotel. I'm going to take the battery. I just took the battery and I'm going to leave for the, you know, the sightseeing and all. So stay tuned. Hi guys, right now I'm in Paga Beach. Look at the beach, man. It's really awesome, man. Yesterday I came, but not in the Paga Beach. I just went to that, I don't know the name of this beach over there. Just beside the Paga. I'm supposed to leave from here around 5 to 10 minutes, but this place is so beautiful that I'm here for the last 15 minutes. So I have to leave here within 5 minutes because I have lots of places to visit today, because this is my last day in Panjim. Leaving from here. Let's see where to go right now. Let me, I just have to check my Google Maps actually. Let's see what I'm having right now. This white one. Good evening everyone. Actually I was just taking a power nap. So after Paga Beach actually suddenly started rain, and I couldn't vlog because I have to put all of my gadgets in my bag. So I'll be leaving from my hotel within 10 to 15 minutes because I'll be going to actually nowhere. Actually lots of things I need to say about last night. Matlab pura popat ho gaya kal raat ko. Actually kal raat ko main ghar hotel se nikla tha actually. Hotel se nikla tha coco bhi jane ke liye, lekin raat ko bahut raat ho gaya tha, barish ho raha tha, isliye main apna helmet cam bhi nahi laga paya. तो रात को मुझे GPS भी मेरे साथ धोखा दे दिया मुझे. कल रात को कुछ नहीं मिला. रात को पोपट होके घर में आकर सो गया. मैं सोचा था बहुत कुछ करूँगा, एज मैं फर्स्ट वीडियो में किया था कि ऐसे करके निकालने का बाद बोलूँगा भी मैं कुक में हूँ, लेकिन पोपट ही हो गया तो बोलने का क्या फ़ायदा. वेल ये एक नॉर्मल सा बीच है. तो मैं अपना पहला जो वीडियो अपलोड किया था गोवा से, वहाँ पर मैं ऐसा बोला था कि मैं वास्को आने वाला हूँ वापस कुछ दिखाने के लिए, टू शो यू समथिंग टू यू. और वो रीज़न है आई वॉन्ट टू गो टू बेनिलिम बीच. एग्जैक्टली बेनिलिम बीच. कुछ रीज़न है क्योंकि वहाँ पे जिया जिंदगी का शूटिंग हुआ था बेनिलिम बीच पे, जहाँ पे शाहरुख खान कबड्डी खेल रहा था आलिया भट्ट के साथ, समुंदर के साथ. एग्जैक्टली एंड वो बीच मुझे पता है, वो मैं ढूंढूंगा. लेकिन थोड़ा मेरे लिए मुश्किल ये होगा कि मुझे वो साइकिलिंग वाला सीन ढूंढना है जहाँ पर वो सीन हुआ था. एक्चुअली पता नहीं ढूंढ पाऊंगा या नहीं, लेकिन कोशिश करना है क्योंकि जल्दी होटल भी वापस आना है. यहाँ से ऑलमोस्ट 30 किलोमीटर है. रात को मेरा बस है टूअर्ड्स, बाद में बोलूँगा. ओके सी यू ऑन.
this time Google actually saved me. Come on, let me show you something. Kabaddi, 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 kabaddi. Yeah, finally, this is the place where Shah Rukh Khan used to come with his father. Of course, he is in Dear Zindagi. यही वो जगह है जहाँ पे शाहरुख खान आके उसके पापा के साथ कबड्डी खेलते थे. और क्या बताओ यार, वो सोचा नहीं था यहाँ पे आने का मौका मिलेगा. सो यही वही बीच है और सी बट देर इज नो टाइम टूडे. मुझे जल्दी निकलना पड़ेगा क्योंकि यही ऑलमोस्ट 3 बज रहा है. मेरा 5 बजे मेरा बस है. अभी यहाँ से ऑलमोस्ट 40-50 किलोमीटर्स जाना है बैक. सो फॉर द टाइम बीइंग बाय एवरीवन, सी या. गुड इवनिंग एवरीवन. इट्स ऑलमोस्ट 4 in the evening एंड आई जस्ट वॉन्ट टू से फ्यू थिंग्स अबाउट माई दिस व्लॉग्स एंड मीन from Goa actually, few things about Goa actually, that I couldn't show you that much what I really wanted to show you. I mean, I don't know why, because, I mean, आज का बाद में कोई plan नहीं था सुबह से. I mean, plan था सुबह cancel हो गया था क्योंकि आज बहुत बारिश हो रहा था यहाँ पर. मैं सोचा नहीं था कि बाद में ये निकलने का मौका मिलेगा. तो मैं निकला, मैं आप लोगों को यहाँ का roads नहीं दिखा पाया. आई एम टेलिंग यू द roads इन गोवा सुप्रीमली एक्सट्रीमली ऑसम, जस्ट ऑसम. और कुछ नहीं हो सकता, मतलब इससे बेटर मैं आसम नहीं देखा हूँ. आई मीन मैं लास्ट 3 दिन में ऑलमोस्ट 500 किलोमीटर से चलाया हूँ. लास्ट तीन दिन में 500 किलोमीटर मिनिमम चलाया हूँ. आई मीन मैं बता नहीं सकता इतना अच्छा रोड है. आई मीन मुझे बुलेट लेके तो कोई प्रॉब्लम हुआ ही नहीं, स्कूटी लेके भी इतना चलाया फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, इतना अच्छा था. फ्यू थिंग्स लाइक आज रोज आपको ज़्यादा नहीं दिखा पाया क्योंकि आज बहुत बारिश हो रहा था बाहर. तो कुछ कुछ जगह पे बारिश हो रहा था, कुछ कुछ जगह पे बारिश नहीं हो रहा था. इसलिए मैं अपना हेलमेट कैप नहीं लिया था, जो मैं चेस्ट स्ट्रैप के साथ अपना चेस्ट पे ऐसे लॉक करके रखता हूँ, क्योंकि वो भीग जाता. इसलिए मैं वो नहीं ले पाया, वो कम्प्लीटली वाटर रेजिस्टेंस नहीं था, इसलिए मैं रिस्क नहीं लिया. और एक चीज़ मुझे पता नहीं व्हेन आई गोइंग टू अपलोड दिस वीडियो, बट द डेट आई एम शूटिंग दिस वीडियो इज 25th August एंड इट्स माय बर्थडे. या इट्स माय रियली बर्थडे. सो आई शॉट दिस वीडियो ऑन माय बर्थडे. दिस इज हाउ आई स्पेंड माय बर्थडे इन गोवा एंड बिलीव मी दिस इज माय बेस्ट बर्थडे एवर. सो फॉर द टाइमिंग आई एम जस्ट स्टॉपिंग माय वीडियो राइट ओवर हियर. Before stopping my video, I just want to say one thing, that this evening I'm really traveling to Bangalore from Goa. After that I'll go to Kolkata actually. So अगर बैंगलोर में कुछ ऐसा कुछ मिलता है, कुछ बाइक वगैरह मिलते हैं, अगर मुझे लंबा सा कोई ट्रिप करने का मौका मिलता है, सो आई विल मेक अनदर एपिसोड फ्रॉम बैंगलोर. द टाइमिंग, बाय एवरीवन, टेक केयर योरसेल्फ, बाय, सी या.